भाई ये फ्रिज पूरी तरह से गल चुका था। हमने इसके दोनों साइडों में अंदर की साइड में चादर लगाई पेटियों वाली, और इसके नीचे भी हमने चादर लगाई है। वो देखिएगा, अब ये फ्रिज बिल्कुल ओके हो चुका है। बहुत ही बढ़िया चल रहा भाई भी हो। आप घर इस तरह ही चादर ला सकें, इस बार पटगल है ट्रेल के साथ सुराख कर